हेलो टेक्निकल्स दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है दून टेक्निकल सॉल्यूशन। मैं आपका दोस्त सुशांत लेके आया हूं आज आपके लिए एक सीसीटीवी से रिलेटेड, डीवीआर से रिलेटेड एक वीडियो। तो चलिए दोस्तों, वक्त ना लेते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले दोस्तों एक सवाल है कि अगर आप कंफ्यूज हैं सीसीटीवी लगाने के लिए कि कौन सा लगाना है, आईपी, एचडी, तो इसके लिए एक वीडियो मैं बना रहा हूं। आप जरूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप चाहते हैं कि कैमरा लगाना, लेकिन सोचना पड़ जाता है वहाँ पे कि कौन सा कैमरा लगाए, कैसा कैमरा लगाए, कौन सा कैमरा लगाए। तो इन सब के लिए मैं वीडियो इसके बाद लेके आने वाला हूँ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए। जो लोग पहले सब्सक्राइब हैं उन लोग से आशा है कि लाइक और कमेंट कर दिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आज मैं आपको एक समस्या बताने वाला हूँ। मेरे पास बहुत लोगों के एकदम कॉल आ जाते हैं कि हमारे डीवीआर में पी पी टी टी करके कोई आवाज़ आ रही है। कई लोगों को मैं ऑनलाइन सलाह दे देता हूँ, वो लोग कर लेते हैं। कई लोगों को माउस नहीं चलाना आता आज के टाइम पे भी, तो क्या फिर मुझे जाना पड़ जाता है वहाँ पे। तो मैंने सोचा कि ना एक वीडियो बना दी जाए और बता दी जाए, थोड़ी सी वार्तालाप भी हो जाएगी। बहुत दिनों बाद कोई वीडियो लेके आया हूँ, क्योंकि बीच में थोड़ा व्यस्त था, टाइम नहीं मिल पाया, एक प्रोजेक्ट आ रखी थी बड़ी। तो चलिए मैं आज आपको बताता हूँ कि जब आपके डीवीआर एनवीआर में ये टी पी बीप की प्रॉब्लम आए तो आपको क्या पता होना चाहिए कि अब क्या हो गया हमारे डीवीआर में। दोस्तों, ये बीप साउंड डीवीआर एनवीआर आपका बताता है कि आपकी स्टोरेज में, आपकी हार्ड डिस्क में कोई एरर आ गया है। और वो कहाँ जाके चेक करना है? आप मेन मेन्यू खोलिएगा, आप स्टोरेज में जाइएगा। स्टोरेज में अगर 00 लिखा आ रहा है तो आपकी हार्ड डिस्क में दिक्कत है। दूसरा, कई बार क्या होता है कि हमारे पास जो हमारे डीवीआर में एडाप्टर लगा होता है वो भी हमारा कई बार वीक पड़ जाता है, जो हार्ड डिस्क को लोड नहीं दे पाता। तो आपके पास अगर कोई जियो का यूनिट लगा है, जैसे जियो का राउटर लगा है, आप उसका अडाप्टर उसके पीछे लगा के एक बार देख लीजिए। नहीं है तो मार्केट से अडाप्टर या फिर किसी इंस्टॉलर को बुला के पहले अडाप्टर के बारे में पूछिए। कैसे ठीक होनी है मैं आपको बताता हूँ। आपको क्या हो गया? क्या ऐसा लिखा आ गया? लंबी तो नहीं बन गई? कैसे ठीक होनी है मैं आपको बताता हूं कि आप सबसे पहले हार्ड डिस्क के ऑप्शन में जाइएगा। आपको स्टोरेज पे जाना है, वहाँ पे हार्ड डिस्क सेटिंग का ऑप्शन होगा। सेटिंग के ऑप्शन में आपको नीचे देखिए, आप पहले सबसे ऊपर आपको एक लाइन लिखी होगी जहाँ पे हार्ड डिस्क का पूरा डिस्क्रिप्शन आ रहा होगा। वहाँ पे 2 चेक बॉक्स होंगे, दोनों पे क्लिक करना है। जब दोनों पे चेक बॉक्स पे क्लिक हो जाए तो आपको नीचे फॉर्मेट का ऑप्शन दिखेगा। आप हार्ड डिस्क को सबसे पहले फॉर्मेट करके देख लीजिए। अगर आपकी हार्ड डिस्क फॉर्मेट हो गई तो रिकॉर्डिंग आ गई, तो इसका मतलब है आपकी हार्ड डिस्क अभी खराब होने से बच रही है, लेकिन होने वाली है। तो अभी फॉर्मेट होगी, अभी आपका काम चल जाएगा। वरना दूसरा दोस्तों, उसका उपाय सिंपल यही है कि आपको मार्केट से हार्ड डिस्क ले आनी है या इंस्टॉलर को बुलाना है, किसी भी इंस्टॉलर को बुलाना है और अपनी हार्ड डिस्क चेंज कर देनी चाहिए। इसमें कहीं भी आपके डीवीआर का फॉल्ट 90% नहीं होता है। ये वीडियो बनाने का मेरा मोटिव यही है कि कई बार मैंने सुना कि इंस्टॉलर ने पूरा ही डीवीआर खराब बता दिया, ले गया वहाँ जाके बोला जी डीवीआर के साथ साथ हार्ड डिस्क की प्रॉब्लम भी है, डीवीआर में ये खर्चा आएगा। तो इसलिए मैं वीडियो बना रहा हूँ कि थोड़ा सा सचेत रहें आप लोग भी, और इंस्टॉलरों को भी बता रहा हूँ कि जो नए नए इंस्टॉलर हैं उनके पास भी ध्यान रहे कि अगर कोई बीप की साउंड आ रही है तो सबसे पहले वो अपना अडाप्टर चेक करें। कई बार लोड नहीं कर पाती हार्ड डिस्क तो बीप की साउंड आ जाती है। दूसरा ऑप्शन आपके पास एक ही बचता है कि एक फॉर्मेट करके देख लें, और तीसरा लास्ट ऑप्शन तो केवल आपको हार्ड डिस्क चेंज करना है। तो दोस्तों, आज की वीडियो केवल इसलिए थी कि मैं आपको ज्ञान दे सकूं इस चीज़ का। आपको अगर वीडियो अच्छी लगी हो, लाइक, कमेंट और शेयर कर दें। और नेक्स्ट वीडियो जो आपके लिए बहुत जरूरी होने वाली है, जो लोग सीसीटीवी कैमरा लगाना चाहते हैं वो ज़रूर सब्सक्राइब करके रख लें। मैं पूरा आपको डिटेल बताऊँगा कि कब कौन सा कैमरा आपके लिए ज़रूरी है। थैंक यू, फिर मिलेंगे, गुड बाय।